ଯୋଡ଼ି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଜି ଗୋଟେ ନୂଆ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍। ଆପଣ ଜାଣିସାରିଥିବେ କି 4073 ଓ ଟ୍ରିପଲ୍ ସି ନର୍ସିଂ ଏପିସୋଡ୍ ପାଇଁ ଆମର ଜୋରଦାର କ୍ଲାସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହୋଇଯାଇଛି। ଆପଣମାନେ ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ତି, ଭିଡ଼ିଓକୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଭିଡ଼ିଓ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍କୁ ଯାଆନ୍ତୁ। ପ୍ରତିଟି କ୍ଲାସ୍ର ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି, ଯାଇକି ଚେକ୍ କରନ୍ତୁ। ପୂର୍ବ ବର୍ଷ କେଉଁ ଟାଇପ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଥିଲା ତା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ, ଏ ବର୍ଷ କେଉଁ ଟାଇପ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବା ପାଇଁ ଯାଉଛି ତା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ସବୁ କିଛି ଅଛି। ହଁ, ଆପଣମାନେ ଯଦି ଜାଣିପାରୁନାହାନ୍ତି କେତେବେଳେ କେମିତି କ୍ଲାସ୍ ଆସୁଛି, ତ ଆପଣମାନଙ୍କ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ଼୍ରେ ଯେଉଁ ନାଲି ବଟନ୍ଟି ଅଛି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବଟନ୍, ତାକୁ କ୍ଲିକ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ତା ସହିତ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଅଲ୍ରେ ରଖିଦିଅନ୍ତୁ, ଯେତେବେଳେ ବି ଯାହା ବି ଅପଡ଼େଟ୍ ଆସିବ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଆସି ପହଞ୍ଚିବ। ଆଉ ତା ସହିତ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଗ୍ରୁପ୍, ଟେଲିଗ୍ରାମ୍ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ମଧ୍ୟ ଜଏନ୍ ହୋଇଯାଆନ୍ତୁ, ଭିଡ଼ିଓ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି। ଠିକ୍ ଅଛି, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଜଏନ୍ ହୋଇଯାଆନ୍ତୁ। ଯେତେବେଳେ ବି ଯାହା ବି ଅପଡ଼େଟ୍ ଆସିବ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି ରିଲେଟେଡ୍, ଯେଉଁ କ୍ଲାସ୍ ରିଲେଟେଡ୍, ସବୁ କିଛି ଅପଡ଼େଟ୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଯିବ। ଚାଲନ୍ତୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଆଜିର କ୍ଲାସ୍। ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ କି ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଥିଲା, ଯାହାର ଆନ୍ସର୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେବାର ଥିଲା। ସେ କୋଶ୍ଚିନ୍ଟା କ'ଣ ଥିଲା, ଆସ୍ପର୍ମିଆ ଇଜ୍ ଦ ଟର୍ମ ୟୁଜ୍ ଟୁ ଡେସ୍କ୍ରାଇବ୍ ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ମିନିଂ ଅଫ୍ ଆସ୍ପର୍ମିଆ ଓଭରଅଲ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ଅପ୍ସନ୍ ଏ ଥିଲା କ'ଣ, ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସିମେନ୍, ଅପ୍ସନ୍ ବିରେ ଥିଲା ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସ୍ପର୍ମ, ଅପ୍ସନ୍ ସିରେ ଥିଲା ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଆବ୍ନର୍ମାଲ୍ ସ୍ପର୍ମ, ଅପ୍ସନ୍ ଡିରେ ଥିଲା ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସ୍ପର୍ମ ମୋର୍ଟାଲିଟି। ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ଏ କୋଶ୍ଚିନ୍ର ଆନ୍ସର୍ ଆପଣମାନେ ଯେତେ ସମୟ ଦେଇଛନ୍ତି ନା, ପାଖାପାଖି 80-90% ରଙ୍ଗ ଆନ୍ସର୍, ମାତ୍ର ବହୁତ ରେୟାର୍ ଯିଏକି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି, ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇଦେବି। ହଁ, ଏ କୋଶ୍ଚିନ୍ର ଯିଏ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ନାଁ ହେଉଛି ମାନିନୀ ନାୟକ, କଂଗ୍ରାଚୁଲେସନ୍ ମାନିନୀ। ଯିଏକି ଦେଖନ୍ତୁ, ସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ର ଆନ୍ସର୍ ଆପଣମାନେ ଯଦି ସମସ୍ତେ ଠିକ୍ ଦେଉଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ଇଟ୍ସ ଇଜି ଟୁ ଫର୍ ଏଭ୍ରିୱାନ୍। କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ ଡିଫିକଲ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍, ଟେକ୍ନିକାଲ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଯିଏ ଦେଉଛନ୍ତି, ସେ ହିଁ ଜାଣିପାରୁଥିବେ, ମାନେ ଟେକ୍ନିକାଲି ସେ କ୍ଲିୟର୍ ଅଛନ୍ତି ବା ଥିଓରିଟିକାଲି ସେ କ୍ଲିୟର୍ ଅଛନ୍ତି। ତ ମାନିନୀ ନାୟକଙ୍କୁ କଂଗ୍ରାଚୁଲେସନ୍ ଏଥିପାଇଁ ମୁଁ ଦେଉଛି କି କାରଣ ସିଏ ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ ଦେଖନ୍ତୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ନିଜ କନଫିଡେନ୍ସ ସହିତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ଟି ବଜାୟ ରଖିଲେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ସେଥିପାଇଁ ମେନି ମେନି କଂଗ୍ରାଚୁଲେସନ୍ ମାନିନୀ ନାୟକ। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ମଧ୍ୟ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି, ଟେକ୍ନିକାଲ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେ କୋଶ୍ଚିନ୍ର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଫାଷ୍ଟ ଦେବାର ଅଛି। ଯିଏ ଫାଷ୍ଟ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେବେ, ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ମୁଁ ତାଙ୍କ ନାଁ ଆନାଉନ୍ସ କରିବି। ଠିକ୍ ଅଛି, ସେହି ପୂର୍ବରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଏ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଉପରେ ଟିକିଏ ଡେସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେଉଛି କ'ଣ ଥିଲା, ଆସ୍ପର୍ମିଆ। ଆସ୍ପର୍ମିଆ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ, ଯେଉଁ ୱାର୍ଡ଼ ପୂର୍ବରୁ ଏ ଲାଗିଗଲା ମାନେ ତା'ର ଗୋଟେ କ'ଣ ହେଇଯିବ, ଆବସେନ୍ସ। ଏଇଟା ଆମର ଗୋଟେ ଜେନୁଇନ୍ ଗୋଟେ ଥିଙ୍କିଂ, କିନ୍ତୁ ଏ କେସ୍ରେ ଟିକିଏ ଅଲଗା, ସ୍ପର୍ମ ଲାଗିଛି, ଆସ୍ପର୍ମିଆ ଏଠି ହେଇଯିବା କଥା କ'ଣ, ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସ୍ପର୍ମ ଆକର୍ଡ଼ିଂ ଟୁ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ଥିଓରି ଅଛି। କିନ୍ତୁ ଏଠି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଅପ୍ସନ୍ ଏ, ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସିମେନ୍। ଏଇଠି ଦେଖିନିଅନ୍ତୁ, ଦ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଇଜ୍ ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସିମେନ୍, ଯେଉଁଟାକି ଅପ୍ସନ୍ ଏ। ଏକ୍ସପ୍ଲେନେସନ୍ ଆସନ୍ତୁ ଦେଖିନେବା, ଏଠାରେ ଦେଖିନିଅନ୍ତୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ପିକ୍ଚର୍ ରଖିଛି, ଯେଉଁଥିରେ କି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁ ଏଇ ରିଲେଟେଡ୍ ଯାହା ବି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବ ସବୁକିଛି ଏଥର ଅଛି। ଦେଖିନିଅନ୍ତୁ କ'ଣ ଅଛି, ଆସ୍ପର୍ମିଆ କାହାକୁ କହନ୍ତି, ଆଜୋସ୍ପର୍ମିଆ କାହାକୁ କହନ୍ତି, ଅଲିଗୋସ୍ପର୍ମିଆ କାହାକୁ କହନ୍ତି, ଦେନ୍ ସିଭିୟର୍ ଅଲିଗୋସ୍ପର୍ମିଆ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ, ପଲି ଅସ୍ପର୍ମିଆ କାହାକୁ କହନ୍ତି। ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଇଠି ଦେଖିନିଅନ୍ତୁ କ'ଣ ଅଛି, ଆସ୍ପର୍ମିଆର ଡେଫିନେସନ୍ରେ ଆପଣ କ'ଣ ପାଇଲେ, ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସିମେନ୍ ନଟ୍ ସ୍ପର୍ମ, ବୁଝିପାରିଲେ। ତ ଜାଣିପାରିଲେ ଆପଣମାନେ ଯେଉଁଠି ରଙ୍ଗ କରିଥିଲେ, ତ ସେଇଟାକୁ କରେକ୍ଟ କରିନିଅନ୍ତୁ। ଆଉ ଆପଣ ଯଦି କ୍ଲାସ୍ଟାକୁ ଦେଖିଛନ୍ତି, ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଥିଲେ, ତ ଆପଣମାନେ ଏଇଟାକୁ ନୋଟ୍ କରିକି ରଖନ୍ତୁ, କାହିଁକିନା ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କର ମିଷ୍ଟେକ୍, ବୁଝିପାରିଲେ। ଦେଖନ୍ତୁ ସେକେଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଛି, ଆଜୋସ୍ପର୍ମିଆ ଡେସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଏ ଟୋଟାଲ୍ ଆବସେନ୍ସ ଅଫ୍ ସ୍ପର୍ମାଟୋଜୋଆ ଇନ୍ ଦ ସିମେନ୍ ଆଫ୍ଟର୍ ସେଣ୍ଟ୍ରିଫ୍ୟୁଜ୍ ସ୍ପର୍ମ କାଉଣ୍ଟ ଇଜ୍ ଜିରୋ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଅଲିଗୋସ୍ପର୍ମିଆରେ କ'ଣ ଅଛି, ରେଫର୍ସ ଟୁ ଏ ରିଡ୍ୟୁସ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସ୍ପର୍ମାଟୋଜୋଆ ଇନ୍ ସିମେନ୍ ଆଣ୍ଡ ୟୁଜୁଆଲି ୟୁଜ୍ ଟୁ ଡେସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଏ ସ୍ପର୍ମ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଅଫ୍ ଲେସ୍ ଦେନ୍ 20 million ପର୍ ml, ସ୍ପର୍ମ କାଉଣ୍ଟ 5-10 ସ୍ପର୍ମ ବାଇ SPF। ଦେନ୍ ସିଭିୟର୍ ଅଲିଗୋସ୍ପର୍ମିଆ କ'ଣ ଅଛି, ସ୍ପର୍ମ କାଉଣ୍ଟ 1-2 ସ୍ପର୍ମ ପର୍ SPF। ଦେନ୍ ପଲିଜୋ ସ୍ପର୍ମିଆ କ'ଣ ନା, ଡିନୋଟ୍ସ ଆନ୍ ଇନକ୍ରିଜ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସ୍ପର୍ମାଟୋଜୋଆ ଇନ୍ ଦ ସିମେନ୍ ଆଣ୍ଡ ୟୁଜୁଆଲି ରେଫର୍ସ ଟୁ ଏ ସ୍ପର୍ମ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଇନ୍ ଏ ଏକ୍ସେସ୍ ଅଫ୍ 350 million ପର୍ ml। ଏ ରିଗାର୍ଡିଂ ଯାହା ବି କିଛି ଡାଉଟ୍ ଥିଲା, ମୁଁ ଭାବୁଛି ସବୁ କିଛି କ୍ଲିୟର୍ ହୋଇଗଲା। ଜମା ବି ବ୍ୟସ୍ତ ହୁଅନ୍ତୁନି, କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହୋଇକି ଜମା ବି ଆନ୍ସର୍ ଦେବାର ନାହିଁ। ଯେଉଁଟାକ ଟିକିଏ ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ଥିବ ଆପଣମାନଙ୍କୁ, ସେ ବିଷୟରେ ଟିକିଏ ଥିଓରି ଟିକିଏ ପୁରା ସିଓର ହୋଇକି ଆନ୍ସର୍ ଦେବାର ଅଛି, ବୁଝିପାରିଲେ। ଆସନ୍ତୁ ଯିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସୋ ମଚ୍ ସୁବ୍ରତ ନାୟକ, ଯିଏକି 100 rupees ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍ତି। ହଁ, ଯେଉଁମାନେ ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ ସ୍ପେଶାଲ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଗ୍ରୁପ୍ ଖୋଲା ହେଇଛି, ସେଥିରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଆମେ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣଙ୍କୁ କଭର୍ କରିପାରୁନୁ, ସେହିସବୁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ସେ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରାହେଉଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଅପକମିଂ OSSC ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହେବ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ସେଇ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଆଡ୍ ହେଇନାହାନ୍ତି ଆଉ ହେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କ ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଗୋଟେ ନମ୍ବର ଦିଆହେଇଛି, ଫୋନ୍ପେ ଗୁଗୁଲ୍ ପେ ପେଟିଏମ୍ ନମ୍ବର, ସେଥିରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପେମେଣ୍ଟ କରିବାର ଅଛି, ତା'ର ଗୋଟେ ସ୍କ୍ରିନ୍ସିଟ୍ ସେହି ନମ୍ବରରେ ଥିବା ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ରେ ସେଣ୍ଡ କରିବାର ଅଛି। ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସେ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଆଡ୍ କରିଦିଆଯିବ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଆଡ୍ ହେଇଯାଆନ୍ତୁ। ଯେତେ ବି ଆପଣ ଯେତେ ଜଲ୍ଦି ଆଡ୍ ହେବେ, ସେତେ ଅଧିକ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିଦିଆଯିବ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସୋ ମଚ୍ ଶୁଭସ୍ମିତା ବାରିକ, ଯିଏକି 100 rupees ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍ତି, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସୋ ମଚ୍। ଜାନକୀ ଜେନା, ଯିଏକି 100 rupees ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍ତି, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଜାନକୀ। ଦେନ୍ ସିଲୁ ପାତ୍ର, ଯିଏକି 100 rupees ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍ତି, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସୋ ମଚ୍।
चलो स्टार्ट करिबा आज क्लास। एक नंबर क्वेश्चन कौन अच्छी मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन देखनु कौन दे ह्विच वैक्सीन इज कंट्राइंडिकेटेड इन प्रेगनेंसी अर्थात को वैक्सीन टा आपणकर प्रेगनेंसी टाइम रे दिया जाए नाही। ऑप्शन ए रे रूबेला, ऑप्शन बी रे ओपीवी, ऑप्शन सी रे बीसीजी, ऑप्शन डी रे हेपाटाइटिस। चारिटा भितर गोटे राइट आंसर जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन कमेंट कर दिखाँ देखा के राइट आंसर जानते देखा देखी नि द राइट आंसर इज ऑप्शन ए रूबेला। एक्सप्लेनेशन देखु थियोरिटिकली द लाइफ एटेन्यूटेड भाईरस इन ए वैक्सीन कुड क्रॉस द प्लासेंट एंड रिजल्ट इन भाइराल इन्फेक्शन अफ द फिटस ओइंग टू दिस कंसर्न मोस्ट लाइफ एटेन्यूटेड वैक्सीन इंक्लूडिंग द मिजल्स मम्स एंड रूबेला एंड भाईरसला वैक्सीन आर कंट्राइंडिकेटेड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी अर्थात आपणकर कौन देला मिजल्स मम्स रूबेला जोटा कि MMR एटा एंड भाईरसला वैक्सीन आ भितर देखि केतेटा ऑप्शन थिले आ भितर गोटे ऑप्शन भितर थिले कौन थिला रूबेला तो आंसर इज रूबेला। जदि आपणकर मिजल्स मम्स थांता ता भितर भी सेटा आंसर होता तो एटा नोट कर रखंतु जेंति पूर्वरु कहिछि क्लास स्टार्ट होबा पूर्वरु आपण मानुंकु नोट पेन आपणको पाखे रानि रखियार अछि जोटा कि इम्पोर्टेंट पॉइंट कहबि ताको नोट कर रखियार अछि आपण माने लिख लियंतु कोन मिजल्स मम्स रूबेला आपण मानकर कंट्राइंडिकेटेड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी बुझि पाले। नेक्स्ट क्वेश्चन दुई नंबर क्वेश्चन इंसुलिन इज सिक्रेटेड बाय आपण माने जानिथिबे क्लियर कर दोउची आपण मानकर पानक्रियाज इंसुलिन सिक्रेट करे किंतु पानक्रियाजर को सेल जे कि इंसुलिन सिक्रेट करे ऑप्शन ए रहछि अल्फा सेल, ऑप्शन बी रहछि बीटा सेल, ऑप्शन सी रहछि गामा सेल, ऑप्शन डी रहछि डेल्टा सेल। चारिटा भितर गोटे राइट आंसर जल्दी कमेंट सेक्शन कमेंट कर दियंतु देखिबा केते जणा राइट आंसर देइ परछंती देखि नियंतु द राइट आंसर इज ऑप्शन बी बीटा सेल। एक्सप्लेनेशन देखंतु व्हाइल द बीटा सेल प्रोड्यूसेस इंसुलिन द ओनली ब्लड ग्लूकोज लोअरिंग हार्मोन ऑफ द बॉडी कौन ना आपणकर इंसुलिन कौन करे बॉडी रो आपणकर जो ब्लड ग्लूकोज लेवल अछि ताको कमाए इंसुलिन जो माने आपण माने जानिथिबे टिके भलसे क्लियर कर दउछि जो माने डायबिटिक पेशेंट जो मानकर आपण जानिथिबे आरबीएस आपणकर हाई रहे सेमानु कोन दियंती इंसुलिन दियंती कोन पई दिया जाय आपण मानको ओबवियसली लो करिया पई तांकर ब्लड शुगर लेवल डकु सेहि परि द अल्फा सेल राइट रिलीजेस ग्लुकागन ह्विच एलिभेट्स ब्लड ग्लुकोज मन रखु क्वेश्चन आपणकर एटा पचारिछि किंतु एटा मध्ये इम्पोर्टेंट अछि ह्विच सेल आपणकर इनक्रीज करे ब्लड शुगर लेवल तो आपणकर आंसर कोन होबो एठी अल्फा सेल बुझिपारे मोस्ट इम्पोर्टेंट अच्छी नोट कर रखु आपणकर अल्फा सेल आपणकर ब्लड ग्लुकोज को बढ़ाए बीटा सेल आपणकर कौन करे कमाए बुझिपारे। नेक्स्ट देखि नियंतु तीन नंबर क्वेश्चन मोस्ट इम्पोर्टेंट अच्छी आ मोस्ट इम्पोर्टेंट मुझे एथपाई कौच ये रिलेटेड क्वेश्चन आसापी आपमी पाइबा जाऊँच ठीक अच्छे देखि नियंतु कौन अच्छी मून फेस विथ सेंट्रल ओबेसिटी इज नोटिस्ड इन आपणकर मून फेस भाई फेस थी सहित आपणकर बॉडी वेट अधिक थी से केस्रे आप कौन डायग्नोसिस करेंगे आडिसन डिजिज रे एमती हुए ना कोसिंग सिंड्रोम एमती हुए ना डाउन सिंड्रोम एमती हुए ना टर्नर सिंड्रोम एमती हुए आपने ये चारिटाक डिजिज विषय सिंड्रोम विषय में न जाथे क्वेश्चन आंसर दे पारे आसतु प्रथम जाना ये चारिटाक डिजिज बा चारिटाक सिंड्रोम किपरि आम केमी डायग्नोसीस करवा आसन चेक करवापर आंसर आपजे निजे एठार आप गोटे इमेज रखी जो इमेज रे डिफरेंशिएट होती कौन एडिशन डिजीज कॉसिंग डिजीज आपठू आंसर पाइबे कि चारिटा विषय में बुझेबी ठीक अच्छे धैर्यर सहित देखो एडिशन डिजीज्रे कौन हम पर्सनालीटी चेंजेस हम एनोरेक्सिया नोजिया एंड वोमिटिंग हम देन हाइपर पिगमेंटेशन हम कार्डियक एफिशिएंसी हाइपरटेंसिव हम एडेनल एट्रोफी हम देन आपणकर ऑटोइम्यून इन्फेक्शन ट्यूमर मेटास्टेटिस डायरिया देन एब्डोमिनल पेन हम बुझिपारे यहीटा आपणकर कौन गला एडिशन डिजीज्रे मन रखु देन कोसिंग सिंड्रोम आपणकर कौन आसला थिनिंग ऑफ स्काल्प हेयर अर्थात आपण हेयर कौन हम पूरा पतला हो इमोशनल इनस्टेबिलिटी आपणकर इमोशनल इनस्टेबिलिटी रही है जोटा कि आप छोट छोट कथा आपणकर इमोशन हट हे देन आक्ने मुहरे पिंपल्स टाइप रही है मून फेस आपणकर क्वेश्चन या पचार मून फेस ओबेसीटी आप इमेज जापारे ओबेसीटी देन इनक्रीज्ड फेसियल हेयर अर्थात आप मुहरे देखो यही टाइप फेस रे हेयर ग्रो कर बफालो हम्प देखो आपणकर गोटे बफालो हम्प भाई आपण जो कहती कूजा से ही टाइप रोटे देखा देन ओस्टियोपोरोसिस आपण बोन विक हो जाए ना बोन छोट छोट स्पोर हो जाए देन कार्डियक हाइपरट्रोफी एंड हाइपरटेंशन
यहाँ नॉर्मल रहिबो देन एडेनल एट्रोफी और हाइपरप्लासिया ट्यूमर जोटा कि देखिपे देन टर्नल ओबेसिटी जोटा कि आपंकर क्वेश्चन पचार ओबेसिटी रहिबो प्लस आपंकर मून फेस रहिबो कोथरे कसिंग सिंड्रोम तो आंसर इज कसिंग सिंड्रोम देन आपंकर इठी रहला लास्ट वन कौन इजी ब्रशिंग मसल वेस्टिंग देन आपंकर वीकनेस थीन एक्सट्रीमिटीज अर्थात आपंकर अपर पार्ट ऑफ बॉडी टा आपंकर ओबेसिटी रहिबो लोअर पार्ट ऑफ दिटा आपंकर रहिबो कौन ना पूरा थीन रहिबो जोटा कि आपन पई बहुत पेन हबो देन डायबिटिस मेलिटस मध्य आपंकर शो करिबो ठीक अच्छे नेक्स्ट आसन जीवा एटार देखि नियंतु ऑप्शन सी एंड डी रे कौन थिला डाउन सिंड्रोम एंड टर्नर सिंड्रोम फास्ट अच्छे कौन हु डज इट अफेक्ट अर्थात आपणकर केते रेशियो रे एटा देखा जाए 700 मेल और फीमेल इन्फांट रे गोटे केस रे कौन देखा जाए डाउन सिंड्रोम देखा जाए किंतु 2500 रे गोटे केस कौन टर्नर सिंड्रोम देखा जाए व्हेन इट इज इट डायग्नोस्ड एटा जन्म रु जना पड़ी जाए एटा एडोलेसेंट बा टिके बढ़ला परे जना पड़े देन व्हाट इज द कॉज देन एक्स्ट्रा क्रोमोजोम जोटा कि 21 देन मिसिंग और अल्टर्ड एक्स क्रोमोजोम जदि आपणकर मिक्स हो जाए कि अल्टर्ड हो जाए सेटा रे एक्स क्रोमोजोमटा आपणकर ए टर्नर सिंड्रोमटा देखा जाए व्हाट आर द कॉन्सिक्वेंसेस माइल्ड टू मॉडरेट मेंटल डिसेबिलिटी एटा हासिला कोन इनफर्टिलिटी बुझे अच्छे टर्नर सिंड्रोम आपंकर इनफर्टिलिटी रहिबो देन आपंकर एथर कौन रहिबो माइल्ड टू मॉडरेट मेंटल डिसेबिलिटी जोटा कि मेंटल डिसेबिलिटी आपन एथर देखिपारे बुझिपारे चारिटा को ऑप्शन विषय में भलसे बुझे देछि नोट कर रखंतु मोस्ट इंपोर्टेंट अछि आउ थरे देखि नियंतु आर आंसर टी कोन हबो द आंसर इज ऑप्शन बी कसिंग सिंड्रोम नेक्स्ट क्वेश्चन 4 नंबर क्वेश्चन प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन अछि आपन मानको भलसे बुझिबार अछि तापर आंसर दबार अछि सिंपल अच्छी जमा भी बड़ क्वेश्चन देखिक डरी जब मेनली प्राक्टिकाल बेस्ड क्वेश्चन गुराक लंग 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 होता है तो आपन को भयभीत होवार किसी ना 4 नंबर क्वेश्चन कौन अच्छी नर्स हाज टू काउनसिल ए प्रेग्नेंट लेडी रिगार्डिंग प्यूरीफेरियम सी हाज टू सजेस्ट द पेसेंट द नर्माल ड्यूरेसन अफ प्यूरीफेरियम व्हिच वन अफ द फलोईंग इज नर्माल ड्यूरेसन अफ प्यूरीफेरियम आपड़ी जानी नए प्यूरीफेरियम कौन क्या प्यूरीफेरियम कहते आप नर्माल ड्यूरेसन केमी जानवे तो आपको फास्ट आपण मानक जमी कही ओजी एंड गायनाकोलोजी आपंकर मैक्सिमम क्वेश्चन आपण मानक आसार अच्छे तो मोस्ट फोकस आपड़ी दिंतु कहीं आपण कही प्राक्टिकाल बेस्ड क्वेश्चन गुराक से ही रिलेटेड आसपार बहुत चान्सेस अच्छे आसतु देखा आग प्यूरीफेरियम कौन देखी नि राइट आंसर इज ऑप्शन सी 6 weeks केमी 6 weeks 6 weeks केते मास आपण मन कमेंट सेक्शन कमेंट करियार अछि देखा जाउ ए विषय रे जो डाउट अछि से गुडा आपण मन कर क्लियर अछि कि नै 6 weeks अर्थात केते मास आपण मन वीक रे पचार थिले से नै आपण वीक रे दे देले जदि किछ मंथ रे पचार थांदा आपण मन केमिति कन्वर्ट करथांते सेइटा आपण मन पै टैक्स रहला जल्दी कमेंट सेक्शन कमेंट कर दियंतु देखि नियंतु प्यूरीफेरियम इज डिफाइंड एज द टाइम फ्रॉम द डिलीवरी ऑफ द प्लासेंटा थ्रू द फर्स्ट फ्यू वीक आफ्टर द डिलीवरी ठीक अछि दिस पीरियड यूजुअली कंसीडर टू बी 6 weeks इन ड्यूरेसन अर्थात आपणकर डेलीवरी पर जो स्टेज आरंभ हुए से स्टेजटा को आपंकर प्यूरीफेरियम कहते जोटा कि आपंकर रिकवरी स्टेज ठीक अच्छे से स्टेजटार ड्यूरेसन के 6 weeks 6 weeks जे के मस आपण माना रहा टैक्स नेक्स्ट आसन जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन अच्छे 5 नंबर क्वेश्चन इन पोलियो ट्रांसमिशन इजी ब्लॉक कैन बी अप्लाइड बाय एक्टिंग ऑन अर्थात ये क्वेश्चन पूरा सिंपल अच्छे जमा भी कॉम्प्लिकेटेड ना आपण मानक मुझे भलसे बुझे दूँ पोलियो आपण मानक हबार जो चांसेस अच्छी जदि यही 4 ऑप्शन भितर आम जो ब्लॉक लगे तापर आमको पोलियो हबार चांसेस आउ नथिबो तो से जगटा कौन ऑप्शन ए रे अच्छे रिजर्वेयर जो पोलियो वायरस जाकि रुहती ऑप्शन सी रे अच्छी बी रे अच्छी कौन ससेप्टेबल होस्ट जो लोक पाखे पोलियो वायरस अच्छी देन सी रे अच्छी फिको ओराल रूट जोटा आपण मैंने जानते हैं कि पोलियो वायरस जोटा ट्रांसमिशन रूट देन ऑप्शन डी रहा एजेंट जीए आपण मान वायरस को स्टोर कर रखे कि आपण मैंने जे बाहक एजेंट अर्थ बाहक यही 4 भितर क्या आम जदि अवॉइड करवा ब्लॉक करवा देन आमर पोलियो हबार चांसेस बहुत लेस देखा यार राइट आंसर केते जन दे पार देखी नि राइट आंसर इज ऑप्शन डी एजेंट अर्थात जहाद्वारा आमर पोलियो वायरस व्यापे
पोलियो कैन बी प्रिभेन्टेड बै इम्युनाइजिंग ए चाइल्ड विथ आप्रोप्रिएट भैक्सीनेसन आपने जानते ओपीबी आईपीबी अलरेडी आवेलेबल अच्छी अलरेडी इंडिया को पोलियो फ्री कंट्री बोली डिक्लेयर करा जाई छी। देयर आर करेंटली टू इफेक्टिव पोलियो वैक्सीन्स द इनएक्टिवेटेड पोलियो वायरस जोटा कि आईपीवी एंड लाइव एटेन्यूएटेड ओरल पोलियो वैक्सीन ओपीवी। बुझिपारे ये क्वेश्चन थिला आपण को जगहटा को पूरा टार्गेट कले सेठ आपंकर पोलियो होवार चांसेस कमी जाए तार राइट आंसर होची एजेंट। ठीक अच्छे नेक्स्ट क्वेश्चन आ गोटे एक्सप्लेनेशन ये देखनी कौन दे पोलियो विषय पोलियो और पोलियोमाइलिटिस इज ए डिजेबलिंग और लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज कॉज्ड बाय पोलियो वायरस। द वायरस स्प्रेड्स फ्रॉम पर्सन टू पर्सन एंड कैन इन्फेक्ट ए पर्सन स्पाइनल कॉर्ड। आपण मैंने जानते यहाँ स्पाइनल कॉर्ड उपर इफेक्ट पकाए कॉजिंग पैरालिसिस एंड कैन मूव पार्ट्स ऑफ द बॉडी। आपणकर गोटे पार्ट जो बॉडी रो ताको मूव करि परिबे नाही। ठीक अछि आसीगला आप क्वेश्चन ए क्वेश्चन जे फास्ट राइट आंसर देते नेक्स्ट वीडियो में अनाउंस करी तो माइंडफुली केयरफुली आपके भलसे पढ़ु कहीं आपण मानदी केमती आपण मानर इम्युनाइजेशन शेड्यूल केमती क्वेश्चन आसे देखनी ये गोटे अच्छी बीसीजी वैक्सीन इज एडमिनिस्टर्ड टू द चिल्ड्रेन भाया व्हिच रूट। आपण मानकर ऑप्शन ने देछि कोन इंट्राडर्मल ऑप्शन बी रे देछि सबक्यूटेनियसली ऑप्शन सी रे देछि इंट्रामस्कुलरली ऑप्शन डी रे देछि ओरली। आपण मानु बारंबार कहिछि इम्युनाइजेशन शेड्यूल मोस्ट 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 इंपोर्टेंट जो मैंने कहवा अनुसार जदि निजर स्टडी रूम रे किंबा बेड पाखे आपड़ी इम्युनाइजेशन शेड्यूल लगे ना जल्दी जल्दी लगे दिंतु आईटा को सबुदिन आपे देखु कहीं से मैक्सीम क्वेश्चन आसार अच्छे इम्युनाइजेशन शेड्यूल एमती कौन भी नर्सिंग रिलेटेड एग्जाम ना जो थ्रु आपण इम्युनाइजेशन शेड्यूल उपर क्वेश्चन आसी ना। ठीक अच्छे आर राइट आंसर जी फास्ट देवे नेक्स्ट वीडियो में मुझे ना अनाउंस करी। ठीक अच्छे नेक्स्ट जीवा सात नंबर क्वेश्चन एपिकल पल्स इज असेस्ड बाय प्लेसिंग द डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप एट द एरिया ऑफ। ठीक अच्छे कौन एपिकल पल्स एपिकल पल्स आपण मैंने शुणापी हेले स्टेथोस्कोप को आपन को कौ पर्सन को जगार रखापी पड़ो आर प्रश्न आपणकर यहाँ हूँ एक्सप्लेनेशन। ठीक अच्छे देखनी ऑप्शन ए रे अच्छे आओटिक एरिया ऑप्शन बी रे अच्छी पल्मोनिक एरिया ऑप्शन सी रे अच्छे माइट्रल एरिया ऑप्शन डी रे अच्छी ट्राइकोस्पिड एरिया। जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिंतु जदि आपन को राइट आंसर टी जणा आछि देखिबा राइट आंसर टी कोन एटा रोटी इमेज देछि आपन मानको एटी देखै दउछि देखंतु आपणकर जो ब्लू कलर रे अच्छी जोटा कि मिड क्लाविकुला लाइन अर्थात आपणकर क्लाविकुलर पूरा मझा मझी जो लाइनटा अच्छी सेटा हूँ मिड क्लाविकुला लाइन से अनुसार आपणकर ए पर्सनटा हूँ कौन ना आपिकल पल्स जोटा कि आडल्ट केस रे तो आपिकल पल्स जानापी आपको यही जगार कौन करने पड़ो स्टेथोस्कोप को प्लेस करवाई पड़ो यो जगटा आपण मानक आउटे एक्सप्लेन करदे केमती जानवे देखनी एक्सप्लेनेशन कौन अच्छी अपिकल पल्स इज ऑस्कल्टेड विथ ए स्टेथोस्कोप ओवर द चेस्ट व्हेयर द हार्ट्स माइटर वाल्व इज बेस्ट हर्ड अर्थात बहुत भलसे सुना जाए। इन इन्फेंट्स एंड यंग चिल्ड्रेन द अपिकल पल्स इज लोकेटेड एट द फोर्थ इंटरक्रिस्टल स्पेस एट द लेफ्ट मिड क्लाविकुलर लाइन अर्थात आपणकर यहाँ रहा क्लाविकल क्लाविकुलर पूरा मझा मझी लाइन अनुसार कौटी ना आप रहा ये कौटी ना फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस आपणकर जो रिब्स रहा आपणकर वन टू फोर फिफ्थ ये देखो चार कि पाँच रूरा मझा मझी आपड़ यू पूरा बेस्ट साउंड भाव शुणीपर। ठीक अच्छे नेक्स्ट आसन जावा नेक्स्ट आठ नंबर क्वेश्चन कौन अच्छी Inability to read small word held at usual distance is a primary feature of अर्थात नॉर्मल डिस्टेंस रे आपन को गोटे जिनस दिखाई पढ़ापी जदि आप जिनसटा को पढ़ी पार ना लेटरटा को पढ़ी पार ना से केस को आप कौन कहते। ठीक अच्छे तार डेफिनेशन कौन इनाबिलिटी आपण एबुल नुहति पढ़ापी से स्मॉल वर्ड को छोट अक्षर कि छोट लाइन जोटा कि नॉर्मल रे पढ़ा कथा कि आप पढ़ी पार ना ताको कौन कहते। ठीक अच्छे ऑप्शन ए रे अच्छी कौन मायोपिया ऑप्शन बी रे अच्छी ऑस्टिगमैटिज्म ऑप्शन सी रे अच्छी प्रेस बायोपिया ऑप्शन डी रे अच्छी कैटराक्ट चारिटा भितर गोटे राइट आंसर जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन कमेंट कर दिंतु जदि आपन मानको जणा आछ राइट आंसर टी कौन देखी नियंतु द राइट आंसर इज ऑप्शन सी प्रेस बायोपिया। प्रेस बायोपिया इज ए ग्राजुआल लॉस ऑफ योर आईज एबिलिटी टू फोकस ऑन नियर बाय ऑब्जेक्ट्स अर्थात पाख
सब्जेक्ट आपणकर ऑब्जेक्ट उपरे से कौन कर फोकस कर इट्स ए नेचुरल ऑफन अनोइंग पार्ट ऑफ एजिंग अर्थात आपणकर बयस बढ़ले एटा देखा जाए देन प्रेसबायोपिया यूजुअली बिकम्स नोटिसेबल इन योर इयरली टू द मिड 40 इयर्स अर्थात आपंको जो 40 वर्ष रु आपणकर 65 वर्षर मझा मझे यहाँ देखा जाए एंड कंटिन्यूस टू ओर्सन अंटिल द अराउंड ऑफ 65 आपण मैंने जापारे कि जितेबाला 40 वर्ष हो जाए आखिर आपणकर जो कहते 40 सेटा को आपणकर स्टार्ट हो जाए तो मैक्सिमम केस रे जदि आपण से रिलेटेड आपण डाइट ठीक न करिवे देन आपण को ये प्रॉब्लम सब अराइज करे से आपण मैंने जापारे आजिका समाज रे बा आम सोसाइटी रे केते जण ग्लासेस यूज करछन्ती तो सेई थ्रू आपण मैंने जापारे आई रिलेटेड कंसर्न आम भितर केते जण अधिक अछन्ती तो आपण देखि परथिबे एटा होची आपणकर राइट आंसर प्रेस बायोपिया गोटे इमेज रखी आपण मानी बेटर अंडरस्टैंडिंग देखि नियंतु एठार कौन अच्छी गोटे नॉर्मल विजन अच्छी गोटे प्रेस बायोपिया अच्छी नॉर्मल विजन में आप देखते गोटे लाइट पड़ापर आपणकर फोकल पॉइंट उपरे पूरा आपणकर इमेज फॉर्मेशन है आप देखिपारे किंतु आपणकर जो प्रेस बायोपिया रे लाइट पड़ापर आपणकर फोकल पॉइंट रू टे डिस्टेंस रे आपणकर कौन हम ना आपणकर फोकस हम जोटा कि इमेज क्रिएट हम जो थे कि आपख ऑब्जेक्ट को देखापी टे इनाबल रे ठीक अच्छे बुझीपी ए रिलेटेड सब किसी डाउट क्लीयर हो जाए ए रिलेटेड आगे क्वेश्चन अच्छे मन दे देखु देखनी नंबर क्वेश्चन कौन अच्छी क्रेटिनिज्म इज कॉज्ड बाय ऑप्शन ए विटामिन बी 12 ऑप्शन बी कैल्शियम ऑप्शन सी आयोडीन ऑप्शन डी फास्फोरस आपण मैंने जी जानते क्रेटिनिज्म कौन आपण मैंने यार आंसर दे पारे प्रथम सबकि डिजिज्र डिफरेन्ट ना जोटा कहते प्रतिशब्द से गुराक सब आपके देखूँ जानतु से सब कौन आर अलग ना सब कौन हो पाए आदि जब जाणीगले आप जो डीजे जानते ये डीजा आपण मैंने जानते देखी थे पादिन शुणी आसु जेहेतु आप क्रिटिटिज्म वार्ड सहित जड़ित नुहंती आपण मैंने फैमिलियर नुहंती से यार आंसर दे पारे नहीं छाड़ी आसवे माइनस मार्किंग अच्छी मार्क कटिजी यही भय कौन भूल कह से अनुसार आपण मैंने देखूँ मुझे जो इमेज देखेबी से अनुसार आपंकर आंसर जानते कि ना ये इमेजटा देखापुर आप मैक्सीम आंसर दे सारे मोर होप कहीं आपण मैंने जा सारे कौ डेफिसीयसी आपण मानक अपसन में जोटा अच्छी यही डिजिजटा हुए आपण मैंने जाणीगले क्रिटिटिज्म कौन तापर आप आंसर जल्दी दे सारे किंतु आपण मैंने जब जाणी नीचे क्रिटिटिज्म कौन ता पूर्व आंसर दे पार ना तो आपण मानक सब जिनस को देखार अच्छे तो आपने जो नोट करा साइड आपंती गोटे इमेज करेंगे नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन देखो आंसर टी आयोडीन डेफिशिएंसी इज वेल नोन एज कॉज ऑफ क्रेटिज्म इन फिटस एंड न्यूबॉर्न कैरेक्टराइज्ड बाय लो बर्थ वेट शॉर्ट सुचर्स मेंटल रिटार्डेशन डेफ एंड और म्यूटिज्म आयोडीन डेफिशिएंसी इन लैटर पीरियड ऑफ लाइफ कॉजेस गोइटर कॉमनली सीन इन लो आयोडीन इनटेक रीजन जो जगह रे बा जो एरिया रे आपणकर आयोडीन कम इनटेक करती खाती से एरिया रे ए सब डिजीज बहुत माने मैक्सिमम देखा जाए तो सही कथा कहला एटा ताहाले आपणकर ऑप्शन गोटे थिला आयोडीन तो एटा को थ्रू हुए ना आयोडीन डेफिशिएंसी रु हुए ठीक अछि देखिनियो तो राइट आंसर द राइट आंसर इज आयोडीन ऑप्शन सी नेक्स्ट आसन जीवा देखिनियो तो कोन अछि 10 नंबर क्वेश्चन मायोपिया इज अल्सो कॉल्ड मुझे आपंती कहली गोटे डिजीज बा गोटे कंडीशन गोटे नेम न था तार मल्टीपल नेम थाए तो आपण मानक सबकि जाना पड़ो तो सेमती मायोपिया अलग नाँटी कौन पचार ऑप्शन ए रे अच्छे कौन हाइपर मेट्रोपिया ऑप्शन बी रे अच्छे लॉन्ग साइटेडनेस देन शॉर्ट साइटेडनेस देन डियोप्ट्री ठीक अच्छे चारिटा भितर गोटे राइट आंसर जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन कमेंट कर दिखाँ देखिए केत आपर राइट आंसर जानते आपण मानी गोटे इमेज रखी से ही इमेज रु सब किसी डाउट क्लीयर होप्शन भितर जहाँ अच्छे देखो जोटा नर्माल अच्छी कौन कहते मन रखु युवा सब नोट कर रखु कहीं गोटे टेक्निकल वार्ड जब आपर क्वेश्चन आसगला आपने से जापारे नहीं वार्डर मैंने कौन क्वेश्चन छाड़ी आसवे इमेट्रोपिया आपंकर कौन आसमाल नर्माल जोटा सैड अच्छी कहते इमेट्रोपिया देन फार साइटेड जोटा कि आपंकर रहा कौन हाइपोपिया देन अस्टिग्माटिज्म इरेगुलर विजन अर्थात आपणकर झापसा झापसा देखा जाए देन आपणकर आसला क्वेश्चन कौन पचार माओपिया जोटा कि नियर साइटेड अर्थात आपणकर कौन रहा
शॉर्ट साइटेड बुझिपारे तार अदर नेम होची शॉर्ट साइटेड ऑप्शन रे आपनकर नियर साइटेड नथिला आपनकर ऑप्शन रे कोन थिला शॉर्ट साइटेड मु आपन मानु देखे दउची द राइट आंसर इज शॉर्ट साइटेडनेस बुझिपारे द राइट आंसर इज शॉर्ट ऑप्शन सी शॉर्ट साइटेडनेस आज एटा लास्ट क्वेश्चन थिला थैंक यू सो मच आपंक जब भिडियो भल लगे लाइक कर दिखाँ सेयार कर दिखाँ सब्सक्राइब करा जमारे बुलां भिडियो रिलेटेड जहाँ भी आप कन्वर्सेशन कमेंट करूँ हाँ आपने जब व्हाट्सअप ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप जॉइन जल्दी जल्दी जॉइन जातु आउ हाँ एग्जाम स्पेशल व्हाट्सअप ग्रुप में जब जॉइन होने चाहते आपको स्क्रीन में नंबर में पेमेंट करूँ जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट पठातु जल्दी जल्दी ग्रुप में ऐड हो जाए थैंक यू।